अस्सलामुअलैकुम। मेरा नाम है अतहर और आज का जो टॉपिक है वो मैं अपडेट कर रहा हूँ। सिर्फ बजरी कर रहा हूँ, लवर्स की अलग कर दूंगा। आज मैं बजरी की अपडेट कर रहा हूँ और जितने भी बहुत सारे दोस्तों की थी यार मुझे अपना बजरी का सेटअप दिखाएं। तो स्टार्ट करते हैं इस पेयर से। ये पेयर की पहले आपको मैं बहुत दफ़ा बता चुका हूँ। इस पेयर ने ये 5 बच्चे निकाले और मैंने इसकी मादी मर गई थी, इसके साथ मादी मैंने दूसरी लगाई रेडाई और उसमें अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह ये 5-6 अंडे दिए और 3 बच्चे निकाले हैं अभी। बाकाया भी इंशाल्लाह वक्त के साथ साथ जो है वो दूसरे बच्चे भी आ जाएंगे। इस दफ़ा मैं आपको कुछ चीज़ें बताऊँगा, इस दफ़ा हमें इंक्लूड जो करनी है कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि इस दफ़ा गर्मी एकदम बहुत ज़्यादा थी, उसके बाद मौसम एकदम से चेंज हुआ और सर्दी हुई और दोबारा थोड़ी सी गर्मी हुई। तो जब गर्मी थी तो मादी ने अंडे जब दिए थे जब गर्मियों में, तो अंडे ज़्यादा ख़राब हुए इस दफ़ा और बच्चे आपको जो है किसी 2-2 बच्चे निकले हुए, किसी में 3 बच्चे निकले हुए, तो उन्हें जो है मैंने बैलेंस कर दिया है। फ़ी कुलिया में जो है 4 से 5 बच्चे कर दिए हैं और बकाया जितनी भी मादियाँ हैं जिनके एक 2-2 बच्चे थे उनको फारिग कर दिया ताकि वो दूसरे अंडे दें और हम सीज़न का जो है फुल फ़ायदा उठा सकें। तकरीबन एवरेज जो है वो बच्चे की हम 5 बच्चों की एवरेज ले सकें। ठीक है, इस मादी को मैं पास चलते हैं। सबसे पहले ये मेरे पास बहुत ज़बरदस्त पेयर है। इसके एक तो बच्चे बहुत खूबसूरत होते हैं, बहुत हेल्दी होते हैं। ठीक है, आप ये बच्चे देख रहे होंगे वो मादी है। 3 बच्चे हैं इसके और तीनों माशाल्लाह से खूबसूरत, साइज़ के हिसाब से बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं और खूबसूरत बहुत ज़्यादा होते हैं। कलर जो होते हैं ये बच्चे जो है वो मैं डायरेक्ट दोस्त ये जिसे भी मैं दिखा रहा हूँ तो किसी ना किसी का फ़ोन आ जाएगा और वो डायरेक्टली इसको ले लेते हैं। उसके बाद एक ये पेयर है, ये मैंने सेम कलर का पेयर लगाया हुआ है। इसके जो हैं चलें इसको निकालना ही पड़ेगा। इसके भी 4 बच्चे हैं और चारों बच्चे हेल्दी हैं और ये मादी है और इसका नर अच्छा बाहर है, नर में समझा मार ये नर है। ये नर है, सेम पेयर है तो इसके 4 बच्चे निकलते हैं, इसके 4 से 6 बच्चे निकलते हैं हमेशा। अच्छा ये मादी है, ये बहुत खूबसूरत पेयर है। फर्स्ट टाइम इसने ब्रीड करी थी, इसने बच्चे जो हैं वो कम निकाले थे तो इसके बच्चे जो है मैंने खाली कर दिए हैं। मैंने आज ही किए हैं खाली, सारे सारे पेयर जिसके बच्चे थे उन्होंने सबको खाली किए और बकाया बैलेंस कर दिया। इस मादी ने 2 बच्चे निकाले थे, इसको मैंने 4 बच्चे कर दिए, 2 बच्चे किसी और के डाल दिए। अच्छा 2 बच्चे जो डाले हैं इसके साइज़ के हिसाब से डालें, बकाया अंडे ख़राब हैं और जो अंडे ठीक होंगे वो उसमें से बच्चे निकल जाएंगे। ठीक है, जब बच्चे निकलेंगे तो उनको हम बैलेंस कर देंगे, कुछ इस तरह से कर देंगे सारी। ये पेयर है, इस पेयर ने मादी इसने अंडे तो ज़्यादा दिए हैं लेकिन इसमें बच्चा जो है वो अभी तक एक निकाला है। इसके अंडे बकाया ठीक है और मैंने इसको अभी तक इसलिए नहीं हटाया। ठीक है, और ये पेयर होगा। इस पेयर के 5 बच्चे हैं, इसको मैंने अलग नहीं किया। कुछ टाइम में मैं इसको इंशाल्लाह बहुत जल्दी इसको असल में इन पेयर के जो है वो एक पेयर से जो है मेरी पूरी कॉलोनी का सेटअप चल रहा है। इससे मैंने 7 पेयर बना चुका हूँ एक पेयर से और इन बच्चों के जो है थोड़े बड़े हो गए हैं, काफ़ी बड़े हो गए। ये 1 महीना और लेंगे, ये जोड़ खा लेंगे। आप मादी देख रहे हैं बड़ी हो गई है माशाल्लाह से, तकरीबन जोड़ पकड़ लेंगे ये 1 महीने में, बल्कि जोड़ तो जल्दी पकड़ लेंगे, ब्रीडिंग 1 महीने में करेंगे। उसके बाद कुछ मेरे से पेयर हैं जो मैं आपको दिखाऊँ। बहुत सारे पेयर हैं लेकिन मैं जो मैंने पेयर खाली किए थे, इस मादी ने माशाल्लाह से काफ़ी सारे अंडे दिए हैं। ये अंडे सही हैं, 7-8 अंडे दिए। ये मादी बहुत अच्छी मादी है। ये इसने फर्स्ट टाइम बच्चे अच्छे निकाले थे, इसके ये 3rd टाइम बच्चे आएंगे। और लवर्स की तरफ मैं नहीं जा रहा अभी, लवर्स को हम बाद में कवर करेंगे। ये मादी है, इस मादी का एक थोड़ा सा इशू ये हुआ है, इसका मैंने नर चेंज कर दिया था। इस मादी ने अंडे जो है वो दोबारा दे दिए, कुछ अंडे से ख़राब हैं कुछ सही हैं, इसे मैं फेंक दूँगा। अच्छा सफाई जो है मेरे फार्म में बिल्कुल भी नहीं हुई है और मेरे लास्ट डे चल रहे हैं इसके फार्मिंग के सफाई के, तो जैसे ये डेज कंप्लीट होंगे तो सफाई करने का दिन आगे करीब, तो वैसे ज़्यादा होती है। ये मेरा पेयर बहुत आउट क्लास पेयर, फर्स्ट टाइम इसकी ब्रीड करी है इसने। ये वो पेयर है जिसमें मैंने एक सेम पेयर डाले हैं, 9 कर दिए मैंने, 9 पेयर मैंने सेम कलर के डाले हैं और उसका रिज़ल्ट मैं आपको दिखा रहा हूँ। इसमें से जो है वो बहुत जल्दी ये इन्होंने ब्रीडिंग कर दी। अच्छा ये जो बैठा हुआ पहला बच्चा, सेकंड बच्चा और 3rd एंड 4th, बहुत हेल्दी, साइज़ बहुत आउट क्लास साइज़ आप देख रहे होंगे। ये पट्ठा बैठा हुआ है और इसका साइज़ आप माशाल्लाह देख रहे हैं। ये पट्ठा है, वो नर है और नर के और पट्ठे में साइज़ में कोई फ़र्क नहीं है। इस मादी ने फर्स्ट टाइम में 5 बच्चे निकाले, एक बच्चा इसके अंदर है, थोड़ा सा छोटा है वो, मतलब एज में छोटा है। ये मादी है, बच्चा भी अंदर होगा, मैं इसको डिस्टर्ब नहीं करना चाह रहा। मादी ने दोबारा अंडे देना शुरू कर दिए। उसके बाद एक ये पेयर था सेम कलर का पेयर, इसकी ये रेडाइज नहीं है लेकिन इसके बच्चे भी बहुत खूबसूरत हैं। 2 बच्चे निकाले लेकिन दोनों बच्चे बहुत खूबसूरत हैं। ठीक है, ये बच्चा है, ये वाला बच्चा तो आउट क्लास, बहुत आउट क्लास। ठीक है, उसके बाद ये शुरू में मैंने 6 पेयर डाले थे, 6 पेयर में से 5 पेयर ने ब्रीड करा था।
अंडे 6 के 6 ने दिए थे, एक ने जो है वो अंडे ख़राब कर दिए थे। इस मादी ने दोबारा अंडे दिए, इस मादी ने दोबारा अभी 7 अंडे दिए। आप इसके देखते हैं क्या बच्चे अच्छे निकलते हैं, क्या ऐसे रिस्पॉन्स आता है। उसके अलावा एक ये पेयर है, सेम कलर का पेयर है, इसके 4 बच्चे आए, अच्छे बच्चे हैं इसके। लेकिन इसके बच्चे मैं आपको दिखा दूँ, मादी अंदर है और मादी थोड़ी सी डिस्टर्ब हो रही है, डर रही है। ओके, अच्छा मेरा गला ख़राब है और तबीयत जो है वो, कल मैंने बाजरा बनाया तो आप दोस्तों के लिए वीडियो बनाई, तो मैंने आपको कहा था कि इसे एहतियात भी करनी है, लेकिन उसके बावजूद मैंने एहतियात के बावजूद जो है मेरा गला बहुत ज़्यादा ख़राब हुआ। मैं पूरी रात को डिस्टर्ब रहा हूँ। उसके बाद ये एक मैंने जोड़ा डाला है, ये अभी डाला है जुम्मे वाले दिन, 3-4 दिन हुए हैं। सेम कलर का है, मादी देखें अंदर से ली गई है। 3-4 दिन में जो है जोड़ा जो है वो, बल्कि इसने तो कुछ घंटों में जो है कुलिया पकड़ ली थी और मादी अभी भी अंदर है। ठीक है, मादी ये भी अंदर। ओके, ये ऐसे पेयर होते हैं जो बहुत जल्दी माशाल्लाह से सेट हो जाते हैं, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आता है। उसके बाद ये एक पेयर है, 8 पेयर में से इसमें माशाल्लाह से 4 बच्चे निकाले, 3 ये रहे। अच्छा बच्चों का आप साइज़ देखें, माशाल्लाह से सारे बच्चे कोई सा भी आप देख लें, साइज़ बहुत आउट क्लास साइज़, और कलरिंग देख रहे हैं आप। ये मेरे सेम कलर का पेयर लगाया था, इसमें 4 बच्चे हैं, एक बच्चा अंदर होगा। ठीक है, एक बच्चा ग्रीन है, मादी आपने देख लिया। अच्छा ये पेयर है, ये भी सेम कलर का पेयर है, इस पेयर में जो है 4 बच्चे निकाले। अच्छा इसके 4 बच्चे ग्रीन नहीं है, बहुत आउट क्लास उसका रिजल्ट आया है। 2 बच्चे डायमंड पाइड है, ब्लू और येलो सॉरी, और 2 ग्रीन है। अच्छे बच्चे हैं, 4 बच्चे हैं। इसके 2 बच्चे थोड़े से एज में छोटे हैं, साइज़ में इसके बच्चे माशाल्लाह से बहुत हेल्दी। और ये पेयर है, मादी ने जो है अभी बाद में डाला है, सेम कलर का पेयर है। इधर आ जाओ भाई। ओके, ये सेम कलर का पेयर है, मादी अंदर है, अंडों पे बैठी है। मादी ने 7 अंडे दिए, इस मादी ने अंडे दिए हैं, लेकिन ये मादी अंडों पे नहीं बैठ रही थी, इसको मैंने निकाल के अंडे कहीं और कर दिए हैं। मादी को थोड़ी सी डिस्टर्ब लग रही है, मुझे समझ नहीं आ रहा इसका भी इशू क्या है। सुस्त पानी है, देखने में बहुत एक्टिव है, अच्छी मादी है, लेकिन इसने अंडों पे नहीं बैठ रही थी, मैंने हटा के अंडे कहीं और कर दिए। शायद कोई चुपकली चली गई होगी, कुछ ऐसा सीन हुआ होगा, ये मादी डर गई है। तो मेरा मकसद ये होता है कि मैं आपको एक एक चीज़ बताऊं, अगर कोई मिस्टेक है तो वो भी आपको बताऊं, कोई अच्छी बात है तो वो भी आपको बताऊं, ताकि आपको अच्छी बुरी हर चीज़ का पता हो। सिर्फ ये ना आप समझें कि यार सिर्फ इस काम में प्रॉफिट है, लॉस नहीं होता। मैं आपको जो जो बुराइयां हैं काम में वो भी मैं आपको बताता हूँ, जो अच्छाइयाँ हैं मेरी कोशिश होती है कि मैं आपको वो भी सारी चीज़ें आपसे डिस्कस करूँ। ठीक है, उसके बाद ये पेयर है, इस पेयर ने बहुत खूबसूरत और हेल्दी बच्चे। साइज़ असल में साइज़ जो बच्चों का होता है, अगर ये बच्चे मेरे पास 3 बच्चे निकाले, लेकिन इसके 3 बच्चे एक अंदर चले गया, मादी अंदर है, मादी ने दोबारा 5 अंडे दिए। 3 बच्चे हैं, लेकिन साइज़ के ऊपर बात होती है। ये साइज़ ऐसा है कि मैं अभी जैसे फर्ज करें कि 2 दिन बाहर हुए निकले, तो ये अभी मैं बाहर भेज दूँ तो ये बिक जाएंगे। ये खुद डाइट खा रहे हैं, खाना वाना सब कुछ फिट है, आउट क्लास। ये मादी, इसने ये बच्चे निकाले में नहीं, इसने कुछ भी नहीं किया, मैं संडे दिए, संडे बाहर फेंक दिए, ख़राब होकर कोई रीज़न। ऊपर वाले के बच्चे थे, मैंने बैलेंस कर दिए, किसी और में डाल दिए, इसके बच्चे कम थे, 2 या 1 बच्चा था। तो ये मादी, इसके 2 बच्चे बड़े तो हो गए और इसने दोबारा अंडे दिए हैं। मैं डिस्टर्ब नहीं करना चाह रहा इस पेयर को। ये पेयर ने अभी दोबारा अंडे दिए हैं। यहाँ पर ये मैंने नए जोड़े छोड़े हैं, 2 जोड़े छोड़े हैं एक साथ। इसमें जो जोड़ा ये लग गया जोड़ा, ये अंडों पे भी मादी आ गई है, अभी छोड़ा है, कुछ टाइम हुआ है, तो ये सेट हो गया और ये ब्रीड कर देगा कुछ दिनों में। और ये वाला पेयर जो है इसको मैं अलग कर दूँगा। उसके बाद ये मादी मैंने डाली है, बल्कि पूरा पेयर माशाल्लाह से जुम्मे वाले दिन डाला है, आज मंगल है, और ये मादी शायद 1-2 दिन में अंडे भी दे दे, क्योंकि ये इसकी ब्रेन वगैरह में अंडे आ गए। ये पेयर बहुत जल्दी मेरे पास सेट हुआ है, ये 3-4 घंटे में जो ये पेयर सेट हो गया, कुलिया पकड़ दी। 4 पेयर डाले थे, इसमें 3 पेयर जो है, वो 2 पेयर जो है फ़ौरन सेट हो गए थे और अब 3 सेट हो गए। ये भी सेट हो गया है, ये भी कुलिया में था ये पेयर। इसकी मादी, ये भी मादी अंडों पे आ गई है, इसकी वैन में जो है वो आप चेक कर सकते हैं, आउट क्लास। 2 पेयर तो ऐसे हैं जो कुछ दिनों में अंडे दे देंगे, सेकंड 2 भी इंशाल्लाह अंडे दे देंगे। इसमें से एक पेयर जो है वो मादी बहुत छोटी है, तो वो 4 पेयर में से 3 पेयर जो है वो बहुत जल्दी सेट हो गए। ठीक है, गुड रिस्पॉन्स अच्छी। ये पेयर नया डाला है, यहाँ पर सारे पेयर नए डाले हुए हैं। ये पेयर मैंने अभी डाला है, इसके भी नए से मुराद इसमें पुराना पेयर है, सेकंड टाइम इसने अंडे दिए हैं शायद। यस, इसमें 3 अंडे दिए हैं, अभी अंडे दे रही है मादी, स्टार्ट किए अंडे। ऊपर इस पेयर का देखें, ये पेयर तो अच्छा है, बजरी का पेयर है ये। ओके, इसमें मादी ने 4 अंडे दिए हैं, इस पर भी अंडे स्टार्टिंग है अभी, इसमें भी स्टार्ट अंडे देना शुरू किए हैं। उधर भी इस मादी ने भी अंडे दिए हैं, इस मादी के भी अंडे। इस मादी ने जो है वो 3 बच्चे निकाले में, इसको मैंने छोड़ दिया है। अब दोस्तों को दिखा देता हूँ, इसके 3 ही बच्चे हैं, छोटे बच्चे हैं,
अच्छा, इसको मैंने इसलिए छोड़ दिया है किसी और मादी की जिसके 1-2 बच्चे होंगे उसमें बैलेंस करूँगा, इसके अंदर डालूँगा। अच्छा, बैलेंस करने से क्या होता है कि आपके बच्चे एक तो जो छोटे वाले होते हैं वो मरते ही नहीं है और सेट रहते हैं। यहाँ पर मेरे को आपको एक चीज़ दिखानी थी। ये देख रहे हैं, ये आगे जो बैठा हुआ है वो नर है, और सॉरी पट्ठा है, और पीछे मादी है। पट्ठे का साइज़ जो है वो मादी से भी बड़ा साइज़ है। अगर आप बोल रहे होंगे ये मादी इधर बैठी हुई है, इधर छोटा लग रहा है, तो पट्ठे को उधर कर देता हूँ और मादी को इस तरफ कर दूँगा, तो आपको देखेंगे ये नर है और वो इस तरफ वाला पट्ठा है, वो वाला नर है। तो साइज़ आप देख रहे हैं, सीने से देखें आप, बहुत आउट क्लास। हेड देख रहे हैं, बड़े हेड के। ऐसे पट्ठे जो होते हैं बहुत आपको फ़ायदा देके जाते हैं। इस मादी ने 4 बच्चे निकाले हैं। और आप दोस्त क्या करें कि ऐसे जो होते हैं नर आप ऐसे लगाएं और मादी जो है वो ग्रीन लगाएं, बहुत आउट क्लास रिजल्ट आता है आपके। एक तो रेट जो है वो आपके बर्ड्स के, आप अब देखें मादी का साइज़ और पट्ठे का साइज़, पट्ठे कितने बड़े हैं साइज़ के, माशाल्लाह से बहुत अच्छे रिजल्ट आया इस मादी के। अच्छा, इसमें क्या बता रहा था आपको, नर जो है वो आप ब्लू कलर के लगाएं, इस तरह के लगाएं, डायमंड नर लगाएं, और ग्रीन मादी लगाएं या ब्लू मादी लगाएं, तो आपके पास रिजल्ट जो है वो अच्छा आ जाता है। ठीक है, बच्चे इसमें भी 4 निकाले और चारों हेल्दी और आउट क्लास। और ये एक प्यार है, 3 बच्चे निकालें इस बच्ची के, इसके या 3 बच्चे हैं इसके, और तीनों बहुत खूबसूरत बच्चे हैं इसके। अच्छा, इसमें से कुछ पट्ठे जो है मैंने अभी बेच दिए हैं। अभी एक दोस्त लेने आ रहे हैं, एक दोस्त कल आए थे वो, और तो तकरीबन सारे ही से दिखे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मैं घर में ही बेच देता हूँ, दोस्त आके घर से ले जाते हैं, मार्केट जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और ये पेयर, अच्छा इस तरह के भी आप पेयर लगा सकते हैं। जैसे कि ये नर है, धूप पड़ रही है इसके ऊपर, बहुत ज़्यादा शाइन मार रहा है। ये नर है, सेम कलर की इसकी मादी है। ऐसे पेयर मुझे बहुत पर्सनली बहुत अच्छे लगते हैं। इनका रिज़ल्ट भी बहुत अच्छा आता है, 5-6 बच्चे इनके रिज़ल्ट में आता है। अभी जो है इसके 7 अंडे हैं और 3 बच्चे निकले हुए हैं। यूँ कर दो, ठीक है, 7 अंडे 3 बच्चे निकले हुए हैं, या 4 देखिए निकल गया होगा, पीछे की तरफ होगा। मादी आप देख लें, और नर सेम कलर का पेयर है, बहुत आउट क्लास पेयर है ये इसके रिजल्ट। अच्छा, इसके बच्चे जो है ना बहुत ज़्यादा शाइनिंग वाले और बहुत खूबसूरत बच्चे होते हैं। एक ये पेयर मेरा डाला अभी, इससे फर्स्ट टाइम ब्रीड करा है। ये नर है, ये उस चैन का नर है जो एक पेयर से मैं पूरी कॉलोनी बना रहा हूँ। ये उस चैन का है पेयर। इसमें 3 बच्चे निकाले, ओके 2 निकाले हैं, 3 अंडे, इसमें 3 बच्चे निकाले हैं। ये पेयर है। अच्छा, इसमें क्या हुआ है, इसका नर जो है वो सुस्त हो गया है, काफ़ी सुस्त हो गया है, इसको मुझे अलग करना पड़ेगा। इसके बच्चों को भी मुझे अलग करना पड़ेगा। और ये नर देख रहे हैं आप, सुस्त हो गया है। ये मादी सिर्फ फीड कराती है, नर फीड नहीं कर पा रहा। इसके अंदर भी 3 बच्चे हैं, यस 3 बच्चे हैं। मादी फुल एक्टिव है, नर जो है वो हल्का सा जो है वो सुस्त सा लग रहा है मुझे। कल से लग रहा है, मैं इसको कल से मॉनिटर कर रहा हूँ। ये देख रहे हैं आप, दिखने में तो, उड़ने में तो सही है, लेकिन जो अंदर से जो है इसके अंदर कुछ प्रॉब्लम्स है। इसको मैं एंटीबायोटिक देता हूँ, देखते हैं इसको क्या करना है बहरहाल। लेकिन मैंने तो आपको दिखा दिया। अच्छा, एक पेयर में असल में थोड़ा सा घूम के आ गया। ये 2 बच्चे निकले हैं, ये दोनों बच्चे स्प्लिट हैं। आप बोलेंगे स्प्लिट कैसे हैं, इसका नर जो है वो रेड आइज है और मादी जो है वो डायमंड येलो कलर, येलो एंड वाइट। ठीक है, फर्स्ट टाइम इससे 2 पहले बच्चे निकाले थे, वो स्प्लिट से। एक बच्चा ये रहा, ठीक है, और एक बच्चा इसका स्प्लिट का मैंने आई थिंक गलती से भेज दिया। अभी भी मेरे जहन में आया कि मैंने एक स्प्लिट का बच्चा रखा हुआ था, आई थिंक वो मैंने गलती से भेज दिया है। काफ़ी वेट किया मैंने, उसके बाद उसको भेज दिया। ओके, ऐसे घंट भी होते हैं। बहरहाल ये मादी ने फर्स्ट टाइम में ये बच्चे निकाले थे, वो मैंने भेज दिए, गलती से भेज दिए। वो मैंने ब्रीडिंग के लिए रखे हुए थे, बहरहाल देखता हूँ शायद हो। सेकंड टाइम इसने 3 बच्चे निकाले हैं। एक बच्चा मैंने किसी और का, ये येलो वाला बैलेंस किया हुआ किसी और का है। 3 बच्चे इसके अपने। इसमें 2 रेड आइज़ हैं, एक कॉमन है ब्लैक आइज़ है। ठीक है, मादी ने 3 बच्चे निकाले। फर्स्ट टाइम में 2 निकाले थे, उसके सेकंड टाइम में, ये थर्ड टाइम दिया है, सेकंड टाइम भी 2 निकाले थे, और इस दफ़ा जो है वो 3 निकाले। असल में गर्मी थी, गर्मी के अंदर ये सारे इसको मैंने स्टार्ट किया था, अप्रैल मार्च में इसको स्टार्ट किया था। इसकी थर्ड ब्रीडिंग अब आई है। तो ये दोनों स्प्लिट है, इन दोनों को मैंने रखना है। अच्छा, ये काफ़ी बड़े हो गए हैं, ये तकरीबन 1 महीना और लेंगे और ये सेट हो जाएंगे। उसके बाद ये मादी, इसके बच्चे बाहर आ गए थे, दोबारा ब्रीड के लिए तैयार है। अब अंडे देगी, आप देख रहे होंगे मादी, आपको फुल लोडेड है ये मादी अंडों के लिए। और मैंने ये पेयर दिखा दिया। पेयर बहुत सारे हैं, अगर मैं सबको करूँगा तो अभी इतनी लंबी वीडियो हो गई है, तो बहुत सारी लंबी वीडियो हो जाएगी। मैंने दोनों को डिवाइड कर दिया है कि एक चीज़ में आपको दोबारा बताना पड़ेगा, एक चीज़ मैं आपको दिखा दूँ। अगर मैं सारी सबको दिखाऊंगा तो बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी। ये मादी, ये इसने फर्स्ट टाइम ब्रीड किया है और 4 बच्चे हैं पेयर के, 3 नज़र आ रहे हैं। एक और ये बच्चा मुझे 1 साइडर लग रहा है, ये देख रहे हैं, ये 1 साइड लग रहा है मुझे। एक साइड पूरा इसकी ब्लैक लग रही है और एक साइड इसकी वाइट है। थोड़ा जब बड़ा होगा तो सही कंफर्म होगा क्या बनता है ये। ठीक है, ये पेयर ऑफ वाइट है और बच्चे से सारे वाइट निकाले।
उसके अलावा मैं आप दोस्तों को दिखाऊँ ये पट्ठा। पेयर तो बहुत सारे हैं, लेकिन मैं आपको सबको दिखाऊंगा तो बहुत टाइम लग जाएगा। उसके बाद ये पेयर है, इसने दोबारा ब्रीड किया है कि बच्चे बाहर आए हुए हैं। एक ये पेयर है जिसकी मेरे पास बहुत अच्छा रिजल्ट आता है। इस दफ़ा इसका रिजल्ट अच्छा नहीं आया, इसे 5 बच्चों की एवरेज आती है, इस दफ़ा 3 की आई है, छोटे बच्चे हैं। और ये पेयर, इसका पेयर का अच्छा रिजल्ट है। ये एक बच्चा इसका बाहर आया है, ठीक है, इसका एक बच्चा बाहर आ गया। ये बकाया ये नर है, उस तरफ वाला नर है, इधर ग्रीन मादी है, ब्लू नर है। और इसके 4 बच्चे आए, 3 अंदर हैं अभी भी। और अच्छा, आप ये चीज़ देखें कि पेयर जो है वो किस कलर का है, और बच्चे सारे पाइड हैं, बजरी पेयर है पूरा, और सारे बच्चे पाइड हैं। उसकी रीज़न ये है कि ये स्प्लिट है, ये नर जो है स्प्लिट होगा, पाइड का होगा, तो इस वजह से जो है इसके बच्चे जो है बड़े खूबसूरत आए। ये पेयर है, इस पेयर ने एक बच्चा निकाला है, इसको मैं बैलेंस इस बच्चे को निकाल के मैं कहीं और डालना है। और इसके अंडे बकाया सही हैं। मैं इसके सिर्फ इसलिए वेट कर रहा हूँ कि सारे बच्चे आ जाएं, तो उसके बाद जो है मैं अगला स्टेप करूँ, ताकि मादी डिस्टर्ब ना हो। ये पेयर है, इसका पेयर के बच्चे आप देख रहे हैं बहुत खूबसूरत हैं, बहुत आउट क्लास बच्चा है ये वाला। इसको अगर आप मादी में इसको लगाएंगे तो इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा आएगा। इसको ग्रीन नर के साथ भी लगाएं तो इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा आएगा। सेकंड बच्चा इसका ये है, और थर्ड बच्चा इसका ये है। अभी एक दोस्त लेने वाले आ रहे हैं, मगर के बाद आएंगे, वो ये तीनों बच्चे उन्हें देना है मैंने। ये पट्टा वाला है पट्ठा, एक ये है बहुत आउट क्लास, ये पट्ठा भी बहुत आउट क्लास है। आपको सही से दिखा दूँ, साइज़ माशाल्लाह से बच्चों के बहुत अच्छे हैं। ये नया पेयर है, इसमें नर पुराना है इसका, मादी इसकी नई डाली है, फर्स्ट टाइम ब्रीड करिए। और भी बहुत सारे हैं, चलिए आपको और दिखाएं कुछ। जगह बहुत गंदी हो रही है, सफाई मैंने कल या आज मैं कर दूँगा सफाई इंशाल्लाह। अच्छा, ये कुछ पेयर ऐसे हैं, ये मेरा पेयर है, वही 7 पेयर जो चल रहे हैं, ये सारे यहाँ पर वो पेयर हैं। ये पेयर है, इसका ये एक बच्चा निकला है बकाया अंडे। ये वो पेयर है जिससे मैं पूरी कॉलोनी बना रहा हूँ, और एक पेयर से पूरी कॉलोनी मैंने बनानी है अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे पास 8 पेयर 7-8 पेयर हो गए, ब्रीडिंग पेयर 7 हो गए, उसके अलावा 9 पेयर 2 और हो गए। इस पेयर ने जो है वो 5 बच्चे निकाले हैं, ये इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा है। एक ये रहा, और पाँचों के पाँचों जो हैं वो सेम कलर के हैं, ब्लैक कलर के होंगे, जैसे ये पेयर है, ये पेयर है सेम सूरज की रोशनी, ठीक है। 5 बच्चे हैं इसके, 5 के 5 जो हैं वो पेयर की तरह है। एक पेयर से मैंने जाहिर सी बात है पूरा पेयर चल रहा है, ये चेंज चल रही है। एक पेयर ये रहा, इसके भी अभी इसने अंडे दिए हैं। इस पेयर का डालना है अभी, देखते हैं। उसके बाद एक पेयर ये रहा, इस मादी ने भी अंडे दिए हैं, क्योंकि इस मादी के भी अंडे, कुछ दिन में से बच्चे निकल जाएंगे, अंडे अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक है। अच्छा, कुछ चीज़ें नुकसान होते हैं, मैं कोशिश करता हूँ वो भी कवर करूँ, जो नुकसान हुए हैं मैं आपको वो दिखाऊँगा अब। जैसे कि मैंने आपको शुरू में बताया कि इस दफ़ा अंडे बहुत ज़्यादा ख़राब हुए हैं, बच्चे 2-2 3-3 एक-एक बच्चा निकला है, तो उनको मैंने बैलेंस कर दिया। अब जो इंशाल्लाह मौसम सही हो गया है। हुआ ये था कि यार एकदम से गर्मी पड़ रही थी, एकदम से सर्दी हो रही थी, मौसम एकदम से चेंज हो रहा था, कभी गर्मी कभी सर्दी, इस तरह से चेंज होता जा रहा था मौसम। और आज इस मादी ने एक बच्चा मार दिया, इतना खूबसूरत बच्चा मारा इस मादी ने। 5-6 दिन से तो मैंने छोड़ा हुआ था, इसके अंदर बिल्कुल सही थी, और इसने आज एक बच्चा मार दिया है। 5-6 दिन से सही था बच्चा, बहुत अच्छा, बहुत हेल्दी और बहुत बड़े साइज़ का बच्चा था वो। मैंने सोचा था उसको अलग नहीं करूँगा, उसको इसमें रहने दूँगा, ताकि वो अलग करता हूँ तो मैं गलती से बेच देता हूँ, जैसे मैंने अभी स्प्लिट बेच दिए, कुछ गलती हो जाती है ऐसी, तो मैंने इसलिए छोड़ा हुआ था। वो किंग साइज़ बच्चा था, बहुत बड़ा साइज़ का बच्चा था। मादी का साइज़ देखना माशाल्लाह से कितनी बड़ी मादी है, नर का साइज़ भी बहुत बड़ा है। तो बहरहाल नुकसान होते हैं, ये हो गया एक नुकसान। और कभी कभार ऐसा होता है कि बच्चे, अभी कुछ ऐसे बच्चे थे जो मुझे रखने थे, वो गलती से मैंने बेच दिए। ये अच्छा, ये पेयर जो है, इस पेयर को मैं कभी भी, इनके पट्ठे जो हैं 7-8 पट्ठे हैं, इस पेयर सॉरी 5 पट्ठे हैं, इसको नहीं बेचना मैंने, सबके रखना है ये। इस पेयर से भी एक मैं पूरी इंशाल्लाह कोशिश करूँगा कि पूरी एक कॉलोनी बनाऊँ। आप दोस्तों को जो नए देखने वाले हैं उन सबको दिखाऊँगा कि एक पेयर से कितने ज़्यादा पेयर बना सकते हैं। ओके व्यूअर्स, उम्मीद है आपको अच्छी लगा होगा सेटअप। बहुत सारे दोस्तों के बहुत सारे सवाल थे, मेरी कोशिश थी कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा कवर कर सकूँ। ओके व्यूअर्स, वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट, लाइक, शेयर करना ना भूलें। अल्लाह हाफ़िज़, फ़ी अमान अल्लाह।